ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਨਮਸਕਾਰ ਆਦਾਬ ਦਰਸ਼ਕੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰਲਾਲ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਓਪਨ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਲੈ ਕੇ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਮੰਚ ਤੋਂ ਦਰਸ਼ਕੋ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਖਬਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਿਛਲੇ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਧਿਆਨ ਮਗਨ ਨੇ ਪਰ ਸਾਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸੰਗਤ ਨੂੰ 6ਵੇਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਦਿਵਸ ਦੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਦਰਸ਼ਕੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਫੀ ਅਟਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਫੀ ਅਟਕਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋ ਹੋਰ MLA ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਭਦੌੜ ਅਤੇ ਮੋੜ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਨੇ ਪਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਅਤੇ ਜਗਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕਮਾਲੂ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਆਊਗਾ ਸਿੱਟਾ ਕੀ ਨਿਕਲੂਗਾ ਇਹ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਵਾ ਦੱਸੂਗਾ ਪਰ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਦਰਸ਼ਕੋ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਖਬਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਦੀ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਮਮਤਾ ਬੈਨਰਜੀ ਦੇ ਸਲਾਹਕਾਰ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਤਲਬ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਅੱਜ ਉਹ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਆਰੋਪ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹ PM ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਸੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਆਉਣਾ ਸੀ ਉਹ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਖ ਸਲਾਹਕਾਰ ਮਮਤਾ ਬੈਨਰਜੀ ਦੇ ਨੇ ਅਲਪਨ ਬੁੱਧ ਉਪਾਧਿਆਏ ਪਰ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨੌਕਰਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਫਾਲੋ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਅੱਗੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਕੱਲ੍ਹ ਦੱਸੂਗਾ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋਦਮ ਲੋਕਡਾਊਨ ਹਟਾਉਣ ਦੀਆਂ ਅਟਕਲਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਬੈਟਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਖੜ੍ਹੇ ਪੈਰ 'ਤੇ ਯੂ ਟਰਨ ਲੈਣਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਕੇਸ ਹੋਰ ਨਿਕਲ ਆਏ ਸੀ ਹੁਣ 5 ਅੱਡ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਡਾਊਨ ਖੁੱਲ੍ਹੇਗਾ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਟ ਫਾਇਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 18 ਸਾਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਵੈਕਸੀਨ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਘਾਤਕ ਸਿੱਧ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮਾਣਯੋਗ ਦਿੱਲੀ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਕੀ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਾਲਾ ਵਕਤ ਦੱਸੇਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦਰਸ਼ਕੋ ਕਿ ਮੁੰਬਈ ਦੇ ਕੋਲ ਬਦਲਾਪੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਸ ਲੀਕ ਹੋਣ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਆਸ ਪਾਸੇ ਗਹਿਰੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਪਰ ਸਥਿਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਕੰਟਰੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ BMC ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਇਕਬਾਲ ਸਿੰਘ ਚਾਹਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਲੀਅਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਵਿੱਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਰਹਿਣ ਦਾ ਜੋ ਹੈ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੇ ਟਾਈਮ ਅੰਦਰ ਰਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਗੈਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੈ ਉਹ ਘੱਟ ਹੋ ਸਕੇ ਦਰਸ਼ਕੋ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਹੋਰ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ ਨੇ ਪਰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਮਹਿਮਾਨ ਜਨਾਬ ਸਰਦਾਰ ਡਾਕਟਰ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਪਾਲ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਉਚੇਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸ਼ਿਕਾਗੋ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋਏ ਹਨ ਇਸ ਵੀਕ 3 ਐਪੀਸੋਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੀਸਰਾ ਅਤੇ ਲਾਸਟ ਐਪੀਸੋਡ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟਰੋਲ ਹੈ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਕੰਟਰੋਲਸ ਜਿਹੜਾ ਐਗਰੀਕਲਚਰ 'ਤੇ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਜੇ 3 ਕਾਨੂੰਨ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਨੇ ਕੀ ਫਾਇਦੇ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਆਪਦਾ 1 ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ 2 ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ 3 ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਕਿ APMC ਮੰਡੀ ਮੌਜੂਗੀ ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਕਿ ਸਮਾਲ ਫਾਰਮਰਸ ਗੌਰਮੈਂਟ ਵਾਰ ਵਾਰ ਪੁਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਛੋਟੇ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਮਰਸ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਹੈਵਨ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਰਚੇ ਘੱਟ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ ਆਮਦਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਐਸਚਨ ਨੇ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਜੂਗਾ ਇਹ ਸਭ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਫੇਲੀਅਰ ਸਿਸਟਮ ਵੈਸਟਰਨ ਸਾਈਡ ਆਫ ਦਾ ਵਰਲਡ ਦਾ ਵੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਈ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦੇ ਆਨਸਰ ਦੇਣ ਲਈ ਸਾਡਾ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਰਿਸ਼ਪਾਲ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਆਨਸਰ ਲੈਂਦੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਜੀ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਗੁਰਲਾਲ ਜੀ ਔਰ ਸਾਰੇ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਵਾਗਤ ਜੀ ਅਗੇਨ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਦਸ਼ੇ ਹੈ ਕਿ ਵਟ ਇਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਤੁਸੀਂ ਵਿਸਤਾਰ ਨਾਲ ਸਮਝੋ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਹੈ ਹੈ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਦੇਖੋ ਜੀ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਬਈ ਬਿਗ ਘਰਾਣੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਿਗ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਹੈਂਡਫੁੱਲ ਬਿਜ਼ਨਸਿਸ ਕਿਸੇ ਇਨਕਮ ਦੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪਬਲਿਕ ਸੈਕਟਰ ਨੂੰ ਉਹ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਉਹ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਕੰਟਰੋਲ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਅਗਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਰੇਸ਼ੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ 40% ਤੱਕ ਰਹੇ ਅਤੇ ਇਹ ਵਾਜਬ ਹੈ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਇਹ ਕੋਈ ਇਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਇਹਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ 10 ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਿੱਚੋਂ 4 ਜਿਹੜੇ ਆ
वो कारपोरेट ने कंट्रोल कर दे। जदों इन्हों की ये रेशो इतों चार तो वही है उदों फिर वो थ्रैट लैवल उन्हों का और लैवल ऑफ अब्यूज जोड़ा वो वधन का चांस है। एक हूँ एग्जाम्पल मैं साडे दर्शकों नूं क्लीयर करदा, दर्शको बाजवा साहब ये इलैबरेट कर रहे हैं कि जिहड़े कारपोरेट घराने ने कारपोरेट वर्ल्ड है वो जे टोटल बिजनेस दे विच 40% तक रहे तो ठीक रहिंदा, हर्ट नहीं करता, पर जे रेशो 40% तो उपर जाए, मान लो किसी भी शहर दे विच 10 बिजनेस ने उहदे 4 बिजनेस टेक ओवर करदे ठीक है, पर 4 तो उपर करनगे तो पूरे जो शहर दी नहीं आसे पासे दी भी जिहड़ी अर्थव्यवस्था है वह थिड़कण लग जाऊगी। हाँ जी जी, अगे तो इवें है कि हुण आपां इहदी एक एग्जाम्पल लैणे आ जी भी 40 साल पहला ये सिस्टम जिहड़ा सी 1980 च ये अमेरिका च लग्या, और अज दे दिन च अगर अमेरिका दी एग्जाम्पल लईए तो एग्रीकल्चर सैक्टर जिहड़ा अपना मेन इशू है उहदे विच 55% तो लैके अपने 85% तक जिहड़ा है वह कारपोरेट कंट्रोल है। इहदा मतलब है भी हर 6 तो लैके जिहड़े 8 बिजनेस हैं 10 चों वह सारा इस सैक्टर नूं कंट्रोल कर दें जी, उहदे नाल फिर अगे चल के आपां दसांगे भी इहदे की नुकसान होंदे आ जी जी। पहले मैनूं इह दस्सो कि इह जिहड़ियां चीज़ां वैसटर्न वर्ल्ड दे विच इंप्लीमेंट हो चुकियां ने ते उहनां दे की इफेक्ट्स रहे, मैं कल्ला दे कल्ला एग्रीकल्चर सैक्टर की गल कर रहा जी, उहदे की इफेक्ट्स रहे उहदे। जी एक पिछले दिनां च इक अपना वो इंडियन साइंटिस्ट सीगा जी, वो पहला इत्थे नासा च कैलटेक कम करदा सी जी, वो पिछले कुछ सालां तों वो अपनी साइंस नूं छड के तो फिल्म मेकिंग च पै गया जी, तो उन्हें एक फिल्म बनाई है मूवी डेजा वो, उहदा नाम है मिस्टर पेन, और उन्हें उस च की कीता भी वो 4 आदमी जी आयोवा विस्कॉन्सन ते कैनसास दे इलाके च जी, उन्होंने 6000 मील का ट्रिप लाया तो उन्होंने फर्स्ट हैंड इनफॉर्मेशन ली है फील्ड जाके, क्योंकि भी एक्चुअली हो की रहा भी इंडिया से लगने हैं इतने लग चुके हैं, तो उन्होंने जो जाके उत्थे पता किया तो उतों ये आया भी जी एग्रीकल्चर का कारपोरेट मॉडल अमेरिका च लग्या सी 1980 च, तो उन्हें तो किसानों वास्ते जो रूरल इकानमी रूरल बिजनेस रूरल सैटअप वो सारा ही अपसैट करता, तो उस मूवी के कुछ एग्जाम्पल्स हैं तो उन्हें पहला जनरली कहा भी जी एग्रीकल्चर है अमेरिका की जी ये सोइंग ऑपरेशन तो लैके हार्वेस्ट तक के सारी बिग कारपोरेट कंट्रोल करते हैं, और मुड़ के जी इन दी सीड इंडस्ट्री अगों फिर फर्टिलाइजर मशीनरी वो भी बड़े हैवी लैवल तक कारपोरेट को है। जस्ट फॉर एग्जाम्पल भी जेडे सीड्स हैं उदियां कंपनियां 70% कारपोरेट है जी, जेड़ी मशीनरी है वो 100% कारपोरेट है जी, और जेड़े पेस्टिसाइड तो जां जेड़े फर्टिलाइजर्स हैं वो भी कोई 70-80% तो है गए जी जी। फिर अगों उन्होंने ये जिमीदार अगों पुछया भी जदों तुहाडे आपां बिल लगे सी तुहानूं की दस्या गया सी, कहिंदे जी सानूं ये दस्या गया भी इहदे नाल तुहाडी जेड़ी फार्मिंग इनकम जेड़ी है ਉਹ ਬੜੀ ਵੱਧ ਜੂਗੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦਾ ਦਰਸ਼ਕੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਹੈ ਜਦੋਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੌਲਾ 3 ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਉਹ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਕੈਂਸਸ ਵਿਸਕੌਨਸਨ ਇੱਕ ਦੋ ਹੋਰ ਸਟੇਟਾਂ 'ਚੋਂ ਬੰਦੇ ਲਏ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਫਾਰਮਰ ਸੀ, ਜਦੋਂ 1980s 'ਚ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਇੱਥੇ ਲਾਗੂ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਲਾਗੂ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਉਹ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸ ਰਹੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਕਮ ਹੈ ਇਹ ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ। ਉਹ ਕੀ ਹੋਇਆ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਰੁਕਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬ੍ਰੇਕ ਲਈ, ਦਰਸ਼ਕੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਉਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀ 'ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਕਾਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਇਹ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਬਣੇ ਰਹੋ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ 'ਤੇ, ਆਪਾਂ ਰੁਕਦੇ ਹਾਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲਈ। ਸਵਾਗਤ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਫੇਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਓਪਨ ਪਲੇਟਫਾਰਮ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਗੁਰਲਾਲ। ਦਰਸ਼ਕੋ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮਾਨਯੋਗ ਡਾਕਟਰ ਇਸ਼ਪਾਲ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕਲੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਮੂਵੀ ਬਣੀ ਹੈ ਰੀਸੈਂਟ ਕਿ ਜਦੋਂ 1980s 'ਚ ਆਹੀ ਕਾਨੂੰਨ ਇੱਥੇ ਲਾਏ ਗਏ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਜੀ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਦੱਸਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗਿਆ ਸੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਕਮ ਬਹੁਤ ਵਧੂਗੀ ਜੀ, ਪਰ ਹੋਇਆ ਉਲਟਾ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਬਿੱਲ ਲੱਗੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਮਰ ਸੀ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ
जी स्माल फार्मर जिहड़े मीडियम फार्मर क्योंकि इत्थे उहनां दे रकबे बहुत वड्डे हैं जी जी इंडिया दे हिसाब नाल उहनां दी गिणती उदों 55% सी जी और उह 40 सालां च घट के 20% रह गई। सो इहदा इह कि मार्केट एक इनकम बनाउणा एक इल्यूजन सीगा ये कोई ट्रुथ या सच्चाई नहीं है जिहड़ी अमेरिका च तां इह ठीक नहीं प्रूव हुई। और उस तों अगों एक बार तुसीं साडे दर्शकां नाल फिर परसेंटेज जिहड़ी है दुबारा शेयर करोगे जी? हाँ जी जदों बिल लगन तो पहला 1980 तो इत्थे 55% फार्मर सीगे इहदे विच फार्मिंग बिजनेस जिन्हां दा हुण नंबर घट के 20% रह गया जी। सो 35% फार्मर जिहड़े हैं वह इहदे चों आउट हो गए क्योंकि कारपोरेट नूं कंपीट करना बहुत औखा है। बहुत औखा क्योंकि उहदे नाल तुसीं उहनां दे रिसोर्स दूजे नाल कंपीट नहीं कर सकते। और अगे चल के फिर उन्होंने गल की एक कोई विस्कानसन चो डेयरी फार्मर से जी वो कहना भी जदों 1980 इत्थे साडी स्टेट च ये वैसे डेयरी लैंड ऑफ अमेरिका भी इहनूं कहा जांदा है जी और इत्थे 1,43,000 डेयरी यूनिट सीगे और बड़े वो समाल सीगे बहुत वड्डे नहीं सीगे जी। जदों दी कारपोरेट इहदे च आ गई तो उन्हां दा नंबर घट के सिर्फ 6,000 रह गया। हुण तुसीं देखो कि किन्ने वो डेयरी फार्मर जिहड़े आ घट गए। फिर एक होर बंदा सी उहदी उन्होंने इंटरव्यू की थी। ही वाज़ ए पॉलिसी मेकर निकसन की एडमिनिस्ट्रेशन जी वह तो मूवी दे विच ही वाज़ इन टू टीयर्स। वह कहिंदा वी मैं ये पॉलिसी बनाउण वाला वो पॉलिसी घाड़ियां चों मैं एक सी जिहड़ा कहिंदा सी वी बिग फार्मिंग करो नहीं तो तुसीं इस बिजनेस चों गैट बिग आर गैट आउट। तो वो जदों पहले 15 सालां च ही इहदा इन्ना इफेक्ट हो गया तो वह बंदा बहुत उन्हें एडमिट किया भी मैं ये पॉलिसी उदों गलत असीं बनाई है पूरा इहनूं स्टडी नहीं किया। एक मिनट बाजवा साहब मैं साडे दर्शकों नाल क्लीयर कर लाँ कि बाजवा साहब ने बहुत सोहना एलैबरेट किया कि 55% किसान सी जदों यह कानून इत्थे लागू किए गए उस तो टाइम तो लैके हुण सिर्फ 20% किसान रह गए ने क्योंकि बाकी दे जिहड़े परसेंटेज है 25% 35% वो चले गए क्योंकि वह कारपोरेट की मार नहीं चल सके। 1,43,000 जिहड़े डेयरी फार्मिंग का काम करते सिर्फ तो सिर्फ 5,000 रह गए हैं क्यों क्योंकि कारपोरेट्स दी नीतियां तो तंग आ के उन्होंने कुछ नहीं बचता सीगा। कहने का मैं सीधे तरीके ने तुहानू समझा रहा कि वह उस चीज़ को नहीं चल सके तो वह जिहड़ी कमी आ के सिर्फ 5,000 तक रह गई है। तो उस तो बाद एक बंदा जिहड़ा इन्हां दे विच सीगा निकसन गौरमेंट दे विच सीगा जो वह नीति घाड़ा सीगा उन्हें आप लिटरली इस चीज़ की माफ़ी मंगी है कि जो होया वह गलत होया जी भाई। उस हाँ जी उस तो बाद एक उन्होंने होर सी उहदे नाल उन्होंने गल की थी कि आप आम सुनते हैं भी जिहड़ी कारपोरेट है ये मनोपली बना जाती है इन्हों को रिसोर्स बहुत होंगे हैं जी और ये गवर्नमेंट के रेगुलेशन भी अफेक्ट करते हैं जी, जी। तो उन्हें उदों का टाइम से तो उन्होंने ये गल भी मनी जी बई असी ये एक कोई वो सैकटरी सी पहला US गवर्नमेंट USDA तो दोबारा वो ब्राज़ील दे विच जाके उन्हें को गलत डील करके मुड़ के उन्होंने उन्होंने हायर ही कर लिया तो वो जी पॉलिसी बन गई। सो ये जरा जिथे गवर्नमेंट तो कारपोरेट रल जाती है फॉर द बेनीफिट ऑफ द कारपोरेट उन्हें कहना क्लिप्टोक्रेसी। सो क्लिप्टोक्रेसी की उन्होंने एक होर एग्जाम्पल दी भी ब्राज़ील इंडोनेशिया तो कांगो बेसन दे विच उन्होंने सोयाबीन ये पाम ऑयल तो जिहड़ा अपना कोका कॉफी वाला हाँ जी वो लाउण च 50 मिलियन जिहड़ा फॉरेस्ट सीगा वो उत्थों कटता जी बई इहदी उन्हां दी कारपोरेट दी इनकम वधाउण नूं। हुण तुसीं इह देखो भी जदों फॉरेस्ट या दूजियां चीज़ां वढ़ियां जांदियां तो उहदा एनवायरमेंट ते किड्डा जिहड़ा भैड़ा असर जिहड़ा हुंदा। तो इस तों अगों चल के एक कारपोरेट ने होर भी कहा भी तुहाडे वास्ते जिहड़ा फूड है वह बड़ा सस्ता होएगा। तो जदों फार्मरस नूं पुछया वह कहिंदे भी फूड प्राइसिस तां पिछले 40 सालां च 212% वध गईआं ते जिहड़े बॉटम फार्मरस हैं जिहड़े छोटे फार्मर सीगे हाले अमेरिका का फार्मर इंडिया के पंजाब के फार्मर नालों बहुत वड्डा है जी। और इन्हों का सिस्टम वो अगे चल के दसदे हैं पर कहिंदे भी जिहड़े साडी इनकम वधी है वह 34% वधी है। सो ये भी नहीं वारा खादा। फिर ही वाज शॉक्ड जदों उन्हें यह पता लग्या कि अमेरिकन फार्मर भी बड़े अंडर डेट हैं और इत्थे भी सुसाइड करते हैं। सो फार्मरस
अमेरिका दे विच भी सुसाइड कर दें। उदों चल के अगे कई ने कहा भी ये जिहड़ी फ्री बिग मार्केट सी बिग कारपोरेट इन्हां दी मोनोपोली हो जाती है, ये फिर प्राइसिस प्रोड्यूस दियां डिप्रेस कर देंदे है जी। और जिहड़ा छोटा फार्मर है वो इहदे च कंपीट नहीं कर सकता, तो उहदे वास्ते कोई रस्ता नहीं हुंदा, उहनूं उत्थों बाहर ही निकलना पैंदा, एक्सक्लूड करना पैंदा। सो बाकी इहदे विच होर भी एक एक फार्मर की स्टोरी तो मैनू भी बड़ी टचिंग लगी जी। वह कहिंदा वी साडे तुसीं पिंड च आ के देखो हुण इत्थे जिहड़ा अज तो 20-30 साल साडा एक डाउनटाउन सीगा, रिवर कम्यूनिटी सी, बहुत साडा टाउन चंगा सी जी। पर अज साडे टाउन दे विच इन्नियां बोल्टड बिल्डिंग्स हैं, बिजनेस दुकाना बंद हैं, घरां दे जिहड़े शीशे आ उत्ते उहनां नूं बोल्ट प्लाईवुड ला देंदे आ, और तीन बिजनेस हैं कहिंदा साडे टाउन च, एक तो कहिंदे गन हाउस है जी, और दो बार एंड टैवरन जिथे पब च जाके बीयर बत्ता पींदे आ, और तीजा एक फ्यूनल होम है। सो देखो जिहड़ा ये रूरल लाइफ सी जी जी अमेरिका दी, वो ने बहुत ज़्यादा इहदा स्टैंडर्ड गिर गया। और 80 तो पहला ये जिहड़े फार्मर सीगे इन्हां दा एक इनकम दा सिस्टम सीगा कि इन्हां दा जिहड़ा मिनिमम लैवल ऑफ स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग सी वो यूज टू अरबन लोगों के वर्गा ही होया करदा। दर्शकों मैं तुहानूं क्लीयर करदा कि 1980s तो बाद जदों ये कानून इत्थे लागू होए कॉरपोरेट घराणियां दी मोनोपोली हो गई, बाजवा साहब ने जिद्दां उन्हें दस्या एक जो है एक तो सुसाइड का जड़ा जड़ा ट्रेंड चलिया वह अमेरिका च भी चल चुका अकॉर्डिंग टू बाजवा साहब। उदू बाद उन्होंने कहा कि जी रीटेल प्राइस सी जी फूड की जो आप ग्रो करते हैं फार्मर रीटेल प्राइस इन्नी वधी, पर जोड़ा बॉटम लाइन से फार्मर जोड़ा ग्रो करता सगा उन्होंने चीज़ों वो इनकम अगे ना भी घटी, जिदा करके 55% तो 20% किसान ही किते वाले 20% से आ गए। बाजवा साहब आप एक मेरा क्वेश्चन है कि जोड़ा हूँ इंडिया च चल रहा है उहदे विच एक हार्म एक एक डर दिख रहा फिर एक ए भी आ डर तुसीं क्लीयर करता कि वह कॉरपोरेट घराने की मोनोपोली होगी, होर किहड़ा फीयर है किहड़ा फीयर है किहड़ा डर है जिहड़ा उहनूं तंग कर रहा? देखो जी मैं जे इंडिया दे सिस्टम नूं जिन्ना कि मैं स्टडी कीता और देखा जी, और एक लेटेस्ट डाटा वाशिंगटन चों एक थिंक टैंक ने कढ़िया जी भी 68% लोग उत्थे छोटे समाल मार्जिनल फार्मर है जी, जेडे इत्थे अपना गुजारा करदे आ, इनकम तो उन्हां दी बहुत ज़्यादा नहीं है जी, इनकम तो शॉकिंग है, उन्हां नूं 10,000 रुपए महीने दे ही बनते हैं। और इस बेस से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहती है भी असीं इन्हां दे रिफॉर्म करांगे इन्हां दी इनकम वधावांगे, पर जदों असीं उन्हूं वैसटर्न वर्ल्ड नाल जिथे चीज़ां चल चुकी हैं और उन्हां दा सिस्टम वैसटर्न वर्ल्ड दा साडे नालों बहुत चंगा सीगा जी, पर फिर इन्हां दी पापूलेशन घट सी। इंडिया च मैनूं सब तो ज़्यादा खदशा इस गल ते खतरा लगदा कि अगर असीं इन्ने लोगों नूं उत्थों डिसप्लेस कर दिता साडी इंडस्ट्री ते साडी जिहड़ी दूजी है वह इन्ने लोगों नूं अबजर्व नहीं कर पाएगी, और मोरओवर साडे एजुकेशन दा जिहड़ा लैवल है इस खिते दे लोगों च वह बहुत घट है, उन्हां कोल कोई स्किल नहीं है, इस करके ये जिहड़ा प्रोसीजर है इहनूं किसी होर हिसाब च लाउणा चाहीदा, इहनूं काली करन दी लोड़ नहीं है। एक मैं तुहानूं होर एग्जाम्पल देना जी, उन्होंने ये जो सबसिडीज़ हैं ये इंडिया च भी है जी जी, पर इत्थे ये जो कारपोरेट बन गई जी ये जड़ियाँ वड्डे इन्हां दे टॉप 10% हैं कारपोरेट एग्रीकल्चर, वो 80% जड़ियाँ सबसिडीज़ आ वो लै जांदे, और जिहड़े बाकी 20% बचदियां जिहड़े अपने जिमीदारां कोल आउंदियां जी ते वह मुड़ के जिहड़े फर्टिलाइजर सीड्स दूजे वेचण वालिआं वह फिर साइफन बैक कर लैंदे, और उहनां नूं कहिंदे भी हैं फिर जिवें अपने भी कहिंदे और तुहानूं किहड़ा इत्थे बड़ा मुल लगदा तुहानूं बोरी दे पिछे 10 रुपये तां गवर्नमेंट ने दित्ते आ। सो जिमीदारां दे पल्ले उत्थों भी घाटा ही पैंदा। हुण एक एग्जाम्पल है छोटी जी दे के अगे चलदे आ भी 1980 तो पहलां इत्थे जिहड़ी इहनां दी मार्केट सी उह है की सी इह समझणी बहुत जरूरी है जी जी। सो जिवें अपने बाजवा साहब आपां उहदी डिटेल च जावांगे उत्थों है की सी, उस तो बाद मैं तुहानूं इह पुछणा कि इह जिहड़ा फीयर है इहदा सल्यूशन की है, इह सब चीज़ां पुछदे हां पर आपां रुकना पै रिहा एक छोटी जी ब्रेक वास्ते। दर्शको सानूं रुकना पै रिहा एक छोटी जी ब्रेक वास्ते, तुसीं इदां ही बने रहो जस पंजाबी दे।
स्वागत जी ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਫੇਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਓਪਨ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰਲਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੁਣਾ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਵੈਂਸਡੇ ਥਰਸਡੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਪੈਸੀਫਿਕ ਟਾਈਮ ਸਾਡੇ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸਟੂਡੀਓ ਤੋਂ ਦਰਸ਼ਕੋ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਰਸ਼ਪਾਲ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਪਾਜਵਾ ਸਭ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਐਲਾਬੋਰੇਟ ਕੀਤਾ ਪਰ ਕੀ ਆ ਫਾਰਮ ਨੇ ਆ ਫੀਅਰ ਆ ਇਦੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਰ ਚੀਜ਼ ਚੋਂ ਕੱਢਣ ਦਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਕੀ ਆ ਪਰ ਆਪਣੇ ਨੇ ਕਾਲਰ ਜੁੜ ਗਏ ਕਾਲਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਆ ਕੇ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਔਨ ਏਅਰ ਕੌਣ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ सवाल पूछना चाहूंगा जी की थोड़ी जी चानना पा सकन जिहड़े मेरे सवाल दे। हां जी मेरा सवाल है जी कि जेड़ी अपनी सरकार कहती है जी कि जेड़े उन्होंने कानून लागू करने ने जी कि उहदे विच इक इन्होंने प्रोविजन पाई है जी कि बई जदों किसी ने भी परचेज करना जी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जेड़े कि जे नवे सरकार जेड़े नवे अपने कानून लागू हो जाते हैं जी उहदे विच तुहानूं ना ते किसी नूं लाइसेंस की जरूरत है जी ट्रेड या परचेज करन लई ऑल यू नीड इज कि जी पैन कार्ड होवे या सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई भी ताड़े कोल आइडेंटिफाई होए आइडेंटिफिकेशन ते तुसी कर सकते हो जी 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 ते इहदे नाल फ्रॉड दे होण दे किन्ने क ज्यादा चांस ने जी ते अपने किसान जिहड़े ने अपनी जिहड़ियां जथेबंदियां प्लस जिहड़ा अपना किसान है उहनूं किन्ना क नुकसान होण दा है जी चांसेस हो इहदे ते जे चानणा पा सकण बाजवा साहब बहुत बहुत धन्यवाद बसरा साहब सुनो आंसर सुनो जी हाँ जी सिमरन जी ਇਹਦਾ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ 'ਚ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜਾ ਦੇਣਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਮੁਨਾਸਿਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਖਦਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਬਈ ਕਿਸੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੋਈ ਲਾਇਸੈਂਸ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਆਤਾ ਪਤਾ ਉਹ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਦਾ ਹੋਵੇ ਸੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਘਾਟਾ ਪੈ ਸਕਦਾ क्योंकि जिमें मैं वो सुनन चाहना भी गौरमेंट कहती है जिमें पहला कहने से भी सैस आर टी ए हट जाएंगे ए एम पी सी हट जाएगी तो ये जड़िया कंपनियां खरीदनियाँ इन्हों को असं सैस लवेंगे इस करके इन्हों हिसाब किताब रखना तो पूरा जरूरी है नहीं तो यह हो सकता साढ़े तो फार्मर भी ट्रबल चाह सकते हैं और गौरमेंट में अपना टैक्स भी नहीं देंगे तो यह थोड़ा सवाल वाजब है पर ठीक है ये फार्मर ये डिमांड रखनी चाहिए तोमर साहब ने कंटैक्ट करके नहीं समझा सकते कि क्यों क्यों पंजाब के किसानों मजदूर इस तरह धक्का हो रहा जे समझाने सुधार कितना हो सकता इवेंचुअली मेहरबानी प्रोग्राम बहुत सोहना चल रहा थैंक यू धन्यवाद सरदार अमरीक सिंह धन्यवाद तुहाडा कॉल करन दा जी आप गल कर रहे सीगे डॉक्टर साहब आप गल कर रहे सी कि हुण जो हो गया सो हो गया इहदा टोटल सोल्यूशन की है जी इहदा देखो जी इहदा सोल्यूशन है जिहड़ा कि जिहड़े साडे पॉलिसी मेकर है जी इह कोई ऐसी गल नहीं है जिवें कोई बिल बनदा पॉलिसी बनदी है अगर वह जिन्हां वास्ते बनाउणी है जी वो इनू लाइक नहीं करते तो गवर्नमेंट नू उन्हां ते फोर्स नहीं करना चाहिए जिवें अपने आप तो पहले वाले कालर्स ने भी कहा भी जिहड़ी साडी मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर है जां जिहड़े साडे होर उत्थों दे साइंटिस्ट हैं इकॉनमिस्ट हैं उन्हां सारिआं दी सलाह करके अगर मेरे हिसाब च तो यह लगता है कि इनू किसी असी स्टैप वाइज अगर इनू असी कर दे जी भई इनू परसेंटेज वाइज 10% इस साल अगले ये नाल नाल जिहड़े लोग उत्थों डिसप्लेस होणगे दूजिआं नूं किते होर नौकरी दा साधन होए जे हुण कारपोरेट आउंदी है जिवें अबसेंटी ओनर्स होणगे एक किस्म दे उह फार्मर जिहड़े हैं वह अपनी लैंड ते ही एक किस्म दे मजारे जां वर्कर बन के रह जाणगे और जिहड़े कई लोग हैं वह इस चीज़ नूं लाइक भी नहीं करदे भावें उहनां कोल एक एकड़ है भावें उहनां कोल
दो एकड़ है तो इन्हों की अपना प्रॉपर्टी है। मेरे हिसाब से तो उन्होंने लोगों का एक राइट भी है, पर यह है कि जदों बिग कारपोरेट आ जाएगी तो फिर वो जो छोटे फार्मर आ वो बेचारे कंपीट ही नहीं कर सकेंगे। सो इस करके इन गवर्नमेंट बहुत सोच विचार ये करने की लोड़ है। और जड़िया पुरानिया एग्जाम्पल देख के जो असी लीए यूरोपियन यूनियन वैसटन वर्ल्ड ये सिस्टम टू सम एक्सटेंट कामयाब सी। जड़िया गल्लां 1980 सगियां अज वो 2020 वो चीज़ा नहीं है, नहीं है। दुनिया की इंडस्ट्री फैक्ट्री होर किन्नियां कंट्रियां कंपीटिशन च आ गई हैं जी जी। वो उहदे नाल होर काम कंप्लीकेटेड हुंदा है। तो आपां हुण वो गल पहलां कर रहे सी भी जदों ये फ्री मार्केट अमेरिका च नहीं सी आई जी 80 तो इत्थे फसलां किवें विकदियां सी राइट। वो इहनूं इत्थे कहिंदे सी पैरिटी प्राइस जां मिनिमम फ्लोर प्राइस। तो एक USDA ने एक कम्युनिटी क्रेडिट कारपोरेशन बनाती सी वो तुहाडी जिहड़ी वो पैरिटी प्राइस सी वो आए साल डिकलेयर हुंदी सी हर प्रोड्यूस ते। वो फिर तुहाडे कोलों जिहड़ी फसल सीगी वो अपने हारवेस्ट ते लै लैंदे सी वो स्टोर कर देंदे सी तुहानूं वो उन्ने पैरिटी प्राइस दे पैसे दे देंदे सी तुसीं अपने काम कार चलाओ अपना जिहड़े बिल पे करने आ करो। मुड़ के 3-4 महीने जदों उन्हूं वेचदी सी तो देखदे सी जे तां वो वध ते विकदी सी पैरिटी प्राइस नालों तो उस लोन ते थोड़ा जिहा इंट्रस्ट ला देंदे सी बाकी पैसे जिमीदार नूं दे देंदे सी। इन केस जे वो घट जांदी सी जी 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 ते फिर वो गवर्नमेंट की करदी सी भी वो गवर्नमेंट वो फूड रख लैंदी सी वो तुहाडी जिहड़ी पैरिटी प्राइस सी वो तुसीं रख लो भावें गवर्नमेंट सस्ती लवे वो लै लैंदे सी ते तुहानूं इंट्रस्ट भी माफ़ कर देंदे। पर जदों वो चीज़ खत्म हो गई तो फार्मर्स नूं जिहड़ी प्रोड्यूस सीगी उहदी वैल्यू आए साल घटती गई। कारपोरेट ने मोनोपोली कर ली प्राइसिस डिप्रेस कर दित्तियां और जिहड़ा उहनां दा पेंडू वे ऑफ लाइफ उहनां दी इनकम उहनां दे जिहड़े एजुकेशन सिस्टम उहनां दे हैल्थ सिस्टम पिंडां दे बिजनेस पिंडां दे वो सफ़र कर गए। ये हाले मैं ये नहीं कहना कि अमेरिका का पिंड अज भी इंडिया के पिंडा नालों बहुत चंगे हैं जी, पर यह है कि जिहड़ा इन्हां दा सिस्टम इन्हां को पहला सीगा जी लाइफ दे विच होना तो यह चाहिए है कि जनरेशन तो जनरेशन चाहे वह मजदूर होवे चाहे वह डॉक्टर होवे चाहे वह पढ़िया लिखे इंजीनियर होवे उन्हां दी जनरेशन उत्ते जानी चाहिए है। जिथे एक बार उत्ते हो उदों थले नहीं आना चाहिए डॉक्टर साहब मेरा ना इतने क्वेश्चन है दर्शकों मेरा क्वेश्चन यह है कि इंडिया गवर्नमेंट खास करके बार बार कह रही कि छोटे जिहड़े किसान है वो तो बहुत ही वधिया जिहड़े है फायदे चले जाएंगे उन्होंने खर्चे घट जाएंगे इनकम बंद जाऊगी पर किद्दां होगा अकॉर्डिंग टू दैट जिहड़ा स्ट्रक्चर वो सैट कर रहा है। अपने नाल कॉलर जुड़ गए उस तो बाद आप एक इहनूं कंटिन्यू जी बहुत बहुत स्वागत जी कौन सा बोल रहे हो तुसी ऑन एयर हो जी सत श्रीकाल जी मेरा नाम मनरीत है जी। जी मनरीत जी स्वागत जी तुहाडा। हां जी मेरा एक क्वेश्चन है जी डॉक्टर बाजवा नु कि कॉर्पोरेट और नो कॉर्पोरेट इस वेले किसान हले भी खुदकुशियां कर रहा है इंडिया दे विच पंजाब दे विच हर दूजी स्टेट दे विच एक पॉलिटिशियन एक अपने चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव्स की कर सकते ने जे कॉर्पोरेट वर्ल्ड नहीं भी टेक ओवर करता ए किसान नु बचाने लिए। जी बहुत सोहना क्वेश्चन जी मरीज जी सुनो आंसर सुनो जी बाजवा साहब। देखो जी गवर्नमेंट है किसी भी कंट्री की जी ओदे नैशनल्स वास्ते ड्यूटीज तो हैं जी जी जिवें असी इंडस्ट्री दे वास्ते बहुत सहूलत देने जी बहुत ज़्यादा सहूलत दिखाई जाए इवें एग्रीकल्चर के साड़ी सबसिडी है तो जरूर पर है बहुत थोड़ी जी। हुण आपां अज वैसटर्न वर्ल्ड नूं कर रहे सी वैसटर्न वर्ल्ड दे विच 40% सबसिडीज अज दे दिन च अमेरिका च 40% है जी और यूरोपियन यूनियन च 57% है। वाओ सो हुण इहनां दे नाल करके जिहड़ी क्योंकि जिहड़ी फूड है जी देखो अगर तुसीं इहनूं पिक्चर करो अगर किसी कंट्री का कोई लीडर है उन्हां दी गवर्नमेंट है जी अगर उस कंट्री च फूड नहीं है तो तुसीं इह वेखो भी उन्हां पॉलिटिशियनां ते क्या गुजरेगी। इस करके जिहड़ा फार्मर है फार्मर तां इक तुहाडा बेसिक फाइबर है ये तुहाडा फूड प्रोड्यूस करदा इहनूं आपां उत्थे पंजाबी च अन्नदाता कहिंदे आ पर इहनूं जरा अज आपां सोचिए भी अगर एक गवर्नमेंट ते कोई फर्ज करो मैं ही उत्थों दा लीडर हाँ
मेरे थले इन्ने लोग है और मेरे कंट्री च कई बार जदों असोका पै जाता है जदों फूड ही नहीं होंगे हूँ ठीक है कारपोरेट नूं आपां लिआउने आ पर इन्ने लोगों असीं किधर करांगे और जिवें साडे कालर ने पूछा है भी हाले तो कोई कारपोरेट नहीं आई ये नहीं आई तो फार्मर का इन्ना माड़ा हाल है ये मेरे हिसाब से एक गल है कि पिछले 20-30-40-50 साल ये जी इन्हां दी पॉलिसी सीगी वो टाइम के चेंज के नाल वो कीप अप नहीं उन्हें किया और जिहड़ी पॉलिसी कीप अप नहीं करेगी वो किसी भी सैक्टर च होवे इंडस्ट्री होवे तुहाडी पढ़ाई होवे हैल्थ होवे अगर तुसीं उहनूं रीटूल रीमेक नहीं करोगे तो वो जो लोग हैं वो सफर तो हो गए बहुत बहुत धन्यवाद बाजवा साहब मनरीत जी कोई होर क्वेश्चन जी धन्यवाद मनरीत जी तुहाडा कॉल करना थैंक यू जी दर्शकों डॉक्टर साहब ने हुणी कहा पैरिटी प्राइस जिथ तक मैनू समझ आया मैं तुहानू क्लीयर दोबारा करूँगा पर आपां रुकना पै रहा एक छोटी जी ब्रेक लई इस तरह बने रहो जस पंजाबी दे स्वागत जी तुहाडा सारयां दा फेयर प्रोग्राम ओपन प्लेटफॉर्म च दर्शको बाजवा साहब गल कर रहे सी पैरिटी प्राइस दा पैरिटी प्राइस की चीज़ सी कि जदों ये कानून लागू होए अमेरिका दे विच मतलब तुहाडी जिहड़ी फसल आ 1 लाख रुपए फसल तुहाडी सारी चलेगी है बाजार दे विच ते ओह जिहड़ी कॉरपोरेट सोसाइटी गवर्नमेंट ने उत्थे या कॉरपोरेट घराणियां ने सैट कीता सी 5-4 बंदियां दी कमेटी ओह तुहानू कह दिंदी सी कि पैरिटी प्राइस तुहाडी 1 लाख रुपया तुहानू उसे दिन वो 1 लाख रुपया दे दिंदी सीगी 15-20 दिन ठहर के महीना ठहर के जदों तुहाडी फसल तुल जांदी सी मान लो वह टोटल वो प्राइस 1,25,000 है तो तुहानू बाकी का 25,000 दे दिंदे सीगे अगर वह 25,000 1,25,000 की बजाय 75,000 रह जाती सी तां तुहानूं वो 1 लाख रुपए चो 25,000 वापस देना पैंदा सी पर उत्ते जे तुसीं खर्च लिया तो उत्ते इंट्रस्ट नहीं लगता सी इन्ना क सरप्लस मनी गवर्नमेंट कोल इत्थे सीगी पर जो इंडिया गवर्नमेंट करन लगी है मैनूं नहीं पता बाजवा साहब दसो कि हार्मफुल इफेक्ट होणगे ये चीज़ां लागू होणगियां ते उहदे उत्ते की रिएक्शन होगा और तुहानूं लगता कि हार्मफुल इफेक्ट कित्थे तक जा सकदे है देखो जिहड़े बिग कारपोरेट एग्रीकल्चर ओपरेशन होणगे एक किस्म की माइनिंग होएगी जी जिवें हुण आपां रेत स्टोन दूजियां चीज़ां कढ लैंदे आ जमीन चों जी तो जमीन दे नाल कोई बड़ा प्यार नहीं दिखाया जांदा और इस तरह जदों कारपोरेट दे विच इन्ने कैमिकल फर्टिलाइजर पा के हाई वरायटी सीड पा के जी वो जिहड़ी आर्टिफिशियल उहदी जिहड़ी पावर है जमीन दी उह वधा के तो उहदे जिहड़े टॉक्सिक इफेक्ट हैं वह बहुत दूर तक पहुँचते हैं तो इन्हां ने कारपोरेट का इक्को ही काम हुंदा कि थोड़े टाइम च इन्होंने ज़्यादा जिहड़ा प्रॉफिट है वो लेना सो वो जिहड़े हुण इफेक्ट हैं उहदे वो 3 एरिए दे विच वो इफेक्ट इन्हां दे बहुत ज़्यादा होणगे एक तो उन्होंने जिहड़े ह्यूमन वर्कर हैं उन्हां दी हैल्थ जां दूजे वो इफेक्ट हुंदे हैं और दूजा जिहड़ी साडी फार्म लैंड है और रूरल एनवायरमेंट है वह खराब होएगी जिहड़ी जमीन है उहदी फर्टिलिटी जिहड़ी है वह बहुत ज़्यादा डिपलीट हो जाएगी जिहड़ा सॉयल कवर है वह इरोजन हो जाता है तो जी लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी जिवें मैं तुहानूं पहलां दस्सिया सी वी ब्राज़ील तो उधरों मिलियनज़ ऑफ एकड़ जदों आपां फार्म वढ दिंदे आ तो उत्थे बड़े वो नेचर ने बैलेंस रखे उत्थे कई तरह के एनीमल छोटे वो साडी एनवायरमेंट वास्ते वो पॉजिटिव चीज़ें वो खत्म हो जाती और तीजा फिर यह वड्डा इफेक्ट होएगा सोशल एंड इकनामिक इफेक्ट होणगे इहदे गैट बिग ते गैट आउट जिहड़े लोग गैट आउट होणगे कंपीट नहीं कर सकणगे उन्हां नूं साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स फिर उन्हां दे जिहड़े फार्मर की गिणती है वह घट जानी है दैन फिर लॉस ऑफ फिशिंग टूरिज्म जिथे वो एनवायरमेंट ही उहदी खराब हो जाती है तो मोरओवर एक कास्ट करती है एनवायरमेंट नूं बिलियनज़ ऑफ डॉलर लग जाने एक एग्जाम्पल कढ़ी है उन्होंने कि जिनी कारपोरेट आए साल खराब करती है दुनिया के वैसटर्न वर्ल्ड 3 ट्रिलियन डॉलर उहदा खर्च हुंदा है वो एनवायरमेंट नूं ठीक करना पानी साफ करना दूजा करना होर और मैनू एक टीचर सी मेरा उहने सानूं एक चीज़ उहने पढ़ाई सी कहिंदा वी डोंट ब्रेक इट इफ यू हैव टू रीमेक इट सो यह है भी जरा 3 ट्रिलियन डॉलर ला के जो उन्होंने ठीक करना है वो नाल ये चंगा है कि जिवें सिस्टम चल रहे हैं फैमिली फार्मिंग दे यूनिट दे ऑरगैनिक फार्मिंग उस तरीके ना चलीए तो असी नेचर नू
ਡਿਸਟਰਬ ਨਾ ਕਰੀਏ। ਇੱਕ ਏਰੀਆ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਿਕਾਗੋ 'ਚ ਸਾਊਥ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਵਰਲਡ ਵਾਰ 2 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਫਰਟੀਲਾਈਜ਼ਰ ਇੰਡਸਟਰੀ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਹੁਣ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ, ਸਟੀਲ ਮਿੱਲਾਂ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਏਰੀਆ ਉਹ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਇੰਨੇ ਡੰਪ ਬਣ ਗਈਆਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁਸਾਇਟੀ ਸੀਗੀਆਂ, ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਵਾਟਰ ਐਂਡ ਸੋਇਲ ਹੈ ਉਹ ਇੰਨਾ ਪੋਲਿਊਟਿਡ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਲ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਸਟੇਟ ਕੈਂਸਰ ਹੈ ਉਹਦੀ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਇੰਸੀਡੈਂਸ ਹੈ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਹਾਈਐਸਟ ਇਨ ਦਾ ਵਰਲਡ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਅਗਰ ਲਾਈਏ ਤਾਂ ਇਹ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ 'ਚ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਦੇ 9-10 ਜਿਹੜੇ ਹਾਰਮਫੁਲ ਇਫੈਕਟ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਗ੍ਰੀਨ ਹਾਊਸ ਗੈਸਿਸ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਦਰਸ਼ਕ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਹਾਰਮਫੁਲ ਐਮਿਸ਼ਨਸ ਹੈ ਕਾਰਬਨ ਦੀਆਂ, ਔਰ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਪਰੈਡ ਆਫ ਵਾਇਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਕੋਵਿਡ ਆ ਗਿਆ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਐਨੀਮਲ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਫੋਜ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟਡ ਐਨੀਮਲ ਫੀਡ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ। ਇੱਕ ਛੱਤ ਦੇ ਥੱਲੇ 50,000 ਜਿਹੜੇ ਮਿਲਕ ਐਨੀਮਲ ਜਾਂ ਮੀਟ ਐਨੀਮਲ ਰੱਖੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਵੀ ਪੈਣ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਐਨੀਮਲ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਿਜ਼ੀਜ਼। ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਐਲੈਬਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ 1 ਮਿੰਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਦਾ ਟਾਈਮ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸਾਡੇ ਕਾਲਰਾਂ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਕਾਲਸ ਕਾਫੀ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿਸ ਦਿਨ ਸਕਾਈਪ ਦੇ ਥਰੂ ਫਿਰ ਕਿਸ ਦਿਨ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲਵਾਂਗੇ, ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰਨੇ। ਜੀ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ 30 ਸੈਕਿੰਡ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਲੈਪਅਪ ਕਰ ਲਓ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕੋਈ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਉਹਦੀ ਲੋੜ ਤਾਂ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੀ, ਪਰ ਇਹ ਜੇ ਇਹਦੇ ਟਾਕਸਿਕ ਇਫੈਕਟ ਜਾਂ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖੀਏ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਫਾਰਮਰ ਉਹ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਹੈ ਜੀ। ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ, ਅਗਰ ਇਹ ਇੱਕ ਇਹ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਹੈ ਵੀ ਅਗਰ ਉਹ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਉੱਥੋਂ ਇਹੀ ਕਹਿ ਦੇਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਆਰਗੈਨਿਕ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਲਡ ਲੀਡਰ ਬਣਾਉਣਾ ਜੀ, ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਹੈ ਜੀ ਜੀ, ਇੰਟੈਂਸਿਵ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਛੋਟੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ 2-2, 4-4 ਏਕੜ 'ਚ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਇਹ ਜਿਹਾ ਕਾਰਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਬਚੇਗਾ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਕਲੀਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਖਰਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਇਹਦੇ 'ਚ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕਹਿਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸੀ, ਪਰ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ। ਹਾਂਜੀ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਅੱਜ ਵਕਤ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਆਪਣੇ ਕੁਐਸਚਨ ਬਹੁਤ ਸੀ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਲਾਈਵ ਸਟਾਕ ਹੈ ਉਸਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਸ਼ੋਅ ਕਰਾਂਗੇ। ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੂਰੀਆਂ ਕਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕੇ ਅਸੀਂ, ਅਤੇ ਦਰਸ਼ਕੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ, ਤੁਸੀਂ 3 ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਲਈ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਆਏ ਉਚੇਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਐਲੈਬਰੇਟ ਕੀਤਾ। ਦਰਸ਼ਕੋ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਫਿਰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪ ਇੱਕ ਸੋਹਣੇ ਜਿਹੇ ਟੋਪਿਕ, ਵਧੀਆ ਜਿਹੇ ਗੈਸਟ ਦੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਅੱਡ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਬਹੁਤ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ, ਗੁਰਲਾਲ ਨੂੰ ਅਤੇ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸ਼ਬਾ ਖੈਰ।